बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जी तो फ्रेंड्स, विंटर सीजन में जिस प्रॉब्लम का हम बहुत ज्यादा सामना करना पड़ता है वो है खांसी। खांसी बहुत ज्यादा तंग करती है विंटर सीजन में, और बहुत ज्यादा रेशा जो हमारे छाती के ऊपर बैठ जाता है, बच्चों के बैठ जाता है, बड़ों के, वो बहुत ज्यादा तंग करता है। और बच्चों के लिए तो स्पेशली बहुत मुश्किल हो जाती है। बच्चों की नींद नहीं आती, बच्चे रोते बहुत ज्यादा है इससे। और मेडिसिन भी आपको पता है बच्चे ज्यादा इस्तेमाल नहीं करते, लेते ही नहीं, सिरप भी बहुत मुश्किल से पीते हैं। तो आज मैं जो आपको रेमेडी बताऊंगी ये बहुत इजी रेमेडी है, बहुत आसान सी है, तमाम चीजें घर ही में अवेलेबल हैं, तो आप इजीली फौरन से बना सकते हैं इसे। तो इसमें जो चीजें शामिल होंगी, ये अदरक में शामिल करूंगी। अदरक का मैं जूस निकालूंगी, इसको ग्रेट करके इसका जूस निकालूंगी। ब्लैक पेपर क्रश करके इसमें शामिल करेंगे, थोड़ी सी इसमें चुटकी एक हल्दी शामिल करेंगे, और मलेठी पाउडर इसमें शामिल करेंगे। मलेठी पाउडर हमारे गले को बहुत ज्यादा सुकून देता है। अगर गला वगैरह खराब है, अगर आवाज खराब है, खांसी के लिए बहुत बेहतरीन है मलेठी पाउडर। तो इन तमाम चीजों को शहद में मिक्स करेंगे, और फिर आप इसको किसी भी जार में सेव कर सकते हैं, बनाकर रख सकते हैं। और फिर डेली आप इसको, बच्चों को भी थोड़ा सा आप जरूर बच्चों को दें, और बड़े भी इससे लें। और खांसी बहुत जल्दी आराम आएगा खांसी का। और रेशा वगैरह है अगर तंग करता तो वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो चले स्टार्ट करते हैं रेमेडी। मैं इससे पहले कि ये तमाम चीजें मिक्स करूं, तो आप मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी कर दें। तो देखिए इस तरह मैंने ये इसको कर लिया है। अदरक को आप इस तरह इसका जूस निकाल के इसमें शामिल कर दें। ये देखिए इसका बहुत इजीली जूस इसका निकल जाता है। अदरक का रस बहुत इजीली हमें मिल जाएगा ऐसे। और इसमें ये तमाम चीजें शामिल कर देंगे। ब्लैक पेपर भी मैंने क्रश कर लिया, ये इसमें शामिल करेंगे। इसमें ये मलेठी पाउडर शामिल करेंगे, हल्दी शामिल करेंगे, और अब इसमें मैं शहद शामिल कर दूंगी। शहद की वजह से बहुत ये मजे का ये बन जाता है, मुजमुन सी ये बन जाती है। बच्चे बहुत इजीली इसे खा लेंगे। इसे थोड़ा सा आप उनके बच्चों के गले में लगा दें तो बहुत इजीली बच्चे निगल लेंगे इसको। इस तरह थोड़ा सा बस बच्चों को, इतना इतना ही बहुत काफी है बच्चों को। छोटे बच्चे भी इसको आप बच्चों को दे सकते हैं इजीली। साल के बच्चे को आप दे सकते हैं। इस तरह ये सिरप की तरह तैयार हो जाएगा। छोटे बड़े सभी लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। खांसी का बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा। रेशा बहुत ज्यादा जो है बैठ चुका है जो छाती के ऊपर, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और इसको जरूर इस रेमेडी को इस्तेमाल कीजिएगा, ये आप लोगों के लिए बहुत यूजफुल साबित होगी। और घर में इजीली बना के रख दें, खांसी वगैरह हो फौरन से ये 1 टेबल स्पून लें तो देखिएगा फौरन से फर्क पड़ जाएगा। क्योंकि इसमें मलेठी पाउडर है। मलेठी पाउडर हमारी छाती को बहुत अच्छे तरीके से साफ करता है। और इसमें शहद शामिल है, ब्लैक पेपर है, और अदरक, और आपके जो आपके खांसी है वो बहुत अच्छे तरीके से क्योर हो जाएगी। ये तो फ्रेंड्स, इसके साथ साथ मुझे इजाजत दें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज।